हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो सब दोस्तों? आज हम बात करने वाले हैं मारुति की गाड़ी जो है न्यू वैगनार है। इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है मिसिंग की। तो आज हम इसमें और हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। इसमें इंजन चेक की लाइट भी आ रही है। ये गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है और इसके अंदर ये येलो लाइट आ रही है, इंजन चेक की लाइट आ रही है, देख सकते हो आप। तो अभी हम इसके अंदर गाड़ी को स्कैन करेंगे। लग गया हमारा ब्लूटूथ कनेक्टर। ये न्यू मॉडल वैगनार है। जब तक दोस्तों गाड़ी स्कैन हो रही है, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें प्लीज़। अभी जाना है हमने ECM में, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में। रीड फॉल्ट कोड। देखो दोस्तों, ये सिलेंडर, ये 2 नंबर सिलेंडर है जो हमारा, वो मिसफायर दिखा रहा है। अभी हम बाहर जाके चेक भी करेंगे उसको, 2 नंबर सिलेंडर को। ये हमारी गाड़ी होगी स्टार्ट। अभी हम चलते हैं बाहर। देखो दोस्तों, जो इंजन है हमारा वो कैसे वाइब्रेट कर रहा है। ये रहा हमारा 2 नंबर सिलेंडर। अभी हम इसका कपलर उतारेंगे। तो देखो दोस्तों, गाड़ी को कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है इसमें। अगर हम 2 नंबर का ये कपलर निकाल रहे हैं, अगर हम 3 का निकालेंगे तो इसका मतलब हमारा 3 नंबर काम कर रहा है। और ये जब हम 2 का उतार रहे हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो इसका मतलब हमारा 2 नंबर सिलेंडर की कॉइल है जो वो काम नहीं कर रही है प्रॉपर। अभी हम इसमें नई कॉइल लगाएंगे और उसके बाद चेक करेंगे। दोस्तों, इसकी 2 नंबर जो प्लग वायर है ये हमने चेंज कर दी है। ये रही इसकी पुरानी कॉइल और ये हमने लगा दी है इसमें। सेकेंड हैंड लगाई है हमने, इसकी हमारे पास थी एक। करो भैया, स्टार्ट करो। इंजन बिल्कुल स्मूथ हो गया हमारा।